मिस्टर बिमल जी, आपका कॉल मिस हो जाएगा। प्लीज आप जल्दी कॉल को रिसीव कर लीजिए। आपका भाभी बहुत देर से आपको कॉल कर रहे हैं बिमल जी। जहाँ पे हैं आप 1 मिनट समय जल्दी निकाल के आप बात कर लीजिए। बात क्यों नहीं करे बिमल जी, आपका कॉल कट जाएगा। बिमल जी आप प्लीज जल्दी ही कॉल को रिसीव कर लीजिए। आपका भाभी बहुत दिल से आपको कॉल कर रहे हैं बिमल जी। प्लीज 1 मिनट समय निकालिए और बात कर लीजिए।